दोस्तों आज हम आपको कुछ ऐसे एक्सपेरिमेंट कर कर दिखाने वाले हैं जो आपने पहले कभी नहीं देखा तो होगा। दोस्तों आप तो बहुत सारे अजीबोगरीब ट्रेन एक्सपेरिमेंट वीडियो देखे होंगे। तो क्या आपको पता है ट्रेन के पटरी पर लड़के को सुलाने के बाद उसका क्या होगा? ये जानने से पहले अगर आप महादेव के भक्त हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में एक प्यारा सा कमेंट कर देना। जब लड़के को ट्रेन के पटरी पर सुलाया जाए तो वह बहुत डरा हुआ होता है और ट्रेन आने ही वाली होती है। तभी उसके सारे दोस्त उसको एक निश्चित आकार देकर उसको सुला देते हैं और ट्रेन के आने पर वो सभी दोस्त उसके डर जाते हैं। ट्रेन के जाने के बाद वो लड़का सही सलामत बच जाता है। इस लड़के के लिए एक लाइक तो बनता है।